सर्दियाँ आ चुकी हैं और ज़रा सी भी बेएहतियाती आपके गला ख़राब होने की वजह बन सकती है। तो अगर आपका गला ख़राब हो चुका है और आप दवाइयों की तरफ जाने की बजाय नेचुरल रेमेडी की तरफ आना चाहते हैं, तो ये रेमेडी ट्राई करें। बिलीव मी, आपको किसी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोगों ने सिर्फ़ एक ऑरेंज लेना है, उसके ऊपर की कैप उतार देनी है और उसको स्टोव पे रख देना है लो फ्लेम पे। जब उसका जूस गर्म हो जाएगा तो आपने उसके अंदर सॉल्ट ऐड करना है और ब्लैक पेपर ऐड करना है। उसके साथ 1 टेबलस्पून हनी भी ऐड करनी है। इसको हीट करके आप लोग 1 चम्मच सुबह, दोपहर और शाम पिएँ। आपकी सारी गले की खिच-खिच दूर हो जाएगी और आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके अलावा भी बहुत से बेनिफिट्स हैं जो कि यहाँ मेंशन्ड हैं, आप ये पढ़ सकते हैं। लाइक, शेयर एंड फॉलो फॉर मोर रेमेडीज़ लाइक दिस।